Hello everyone, welcome to this live lecture. So I hope you all are doing good, and I welcome you to this live lecture of today in the series where we are discussing the previous year questions of UGC NET English Literature. So in the series we have been discussing the question paper of 2018, which happened in July 2018, and we have been discussing certain questions, and we have already discussed syllabus analysis, etc. And till question number 40th we have discussed in our previous lectures. Those who are new to this lecture, I would suggest first watch those videos so you have an idea in the background, etc. And also, because in the middle of the video I'll be giving various references to the previous lectures that I have already given, so I would suggest it would be helpful if you just watch those videos first and then continue with the lecture. So just to reiterate, we have released this series where we are discussing the previous papers, the syllabus analysis, the preparation strategy, and you know, various important things which are important to begin our preparation for NET English Literature. And we have also launched a complete video course, an online course on our app, which is eZenith app. You can have the link in the description box, and there you can get all the lectures and the PDF notes and question banks, etc., of the exams, for various competitive exams of various subjects, and I take English Literature. So for detailed videos you can go to our app, and in this lecture we'll be discussing about the previous papers. So all those who are here, kindly drop in a comment so I know who all are there, and then we can begin our lecture. Okay, so in the last lecture we discussed till question number 40. I hope it was clear, and the explanations that I gave, etc., was satisfactory to you all. I hope it was helpful to you. Now we'll be beginning with question number 41. And if you have any doubts regarding the previous lectures or the anything that we have discussed in any of the lectures that have been uploaded, you can drop in your doubts and I can take your doubts one by one. Okay. So let's begin with question number 41. Okay. So question number 41 is, which novel by John Banville tells the story of a group of travelers who arrive on a small island and stumble upon the house of Professor Kruijzenier, whose relationship to a painting entitled The Golden World by a fictional Dutch artist named Wobblin plays a central role. So what is the pattern of this question? So already hum jaise discuss kar chuke hain ki hame kis you know, aapko kaise ek table banani hai, and accordingly uske andar various aapko columns aur rows rakhni hai, aur uski heading rakhni hai apne notes prepare karne ke liye. Jaise ek mind map ke tarah ke na aapke lecture ke notes prepare ho jaye, to it would be easier for you to recall in the exam. Theek hai. इन द सेम वे यहाँ पे उसी पैटर्न पे क्वेश्चन है. आपको एक नॉवल दिया है, राइटर दिया, और आपको ओवरऑल प्लॉट स्ट्रक्चर दिया है, थोड़ा सा यू नो प्लॉट की समरी आपको दी, और आपको वर्क पहचानना है कि किस वर्क के बारे में यहाँ पे बात हो रही है. कंपैरेटिवली इजी क्वेश्चन, क्योंकि इतने डायरेक्ट क्वेश्चन यूजीसी नेट में कम आते हैं, बट विद दिस क्वेश्चन. सो यहाँ पे नॉवल है, नॉवल का नाम नहीं दिया, आपको नॉवल का नाम आइडेंटिफाई करना है. राइटर इज जॉन बेनविल, एंड स्टोरी के बारे में बताया है कि इट्स अ स्टोरी अबाउट प्रोफेसर, एंड सम कैरेक्टरिस्टिक्स बताई है स्टोरी की. आपको उसमें से वर्क चूज करना है. तो गोस्ट, द आर्क, द सन एंड एक्लिप्स. तो आउट ऑफ दीज फोर ऑप्शन द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर ए, दैट इज गोस्ट. ओके, सो गोस्ट इज द करेक्ट आंसर. This was a novel by John Banville, and iska jo plot structure hame yahan pe bataya, that is the plot structure, and Professor Kruijzenier is the main protagonist, and this novel was published in 1993. So it's kind of a postmodern, and kind it will be lying in the contemporary literature scenario that we have at a present day. Okay, next question is, identify the two plays usually paired for the critique of the politics of language and acts of police interrogation. तो यहाँ पे आपको राइटर का नाम नहीं दिया है, लेकिन आपको सेंट्रल थीम दी है. ठीक है, कि आपको लिस्ट दी है काफ़ी सारे वर्क्स की, प्लेस की लिस्ट दी है स्पेसिफिकली. आपको वो पेयर चुनना है जो दो प्लेज हैं, उसका सेंट्रल आइडिया आपको बता दिया. सेंट्रल आइडिया क्या है कि दे टॉक अबाउट, दे आर एक्चुअली क्रिटिक ऑफ पॉलिटिक्स ऑफ लैंग्वेज एंड पुलिस इंटेरोगेशन. तो ये सेंट्रल आइडिया है कि इस सेंट्रल आइडिया पे जो दो वर्क्स बेस्ड हैं, आपको वो वर्क्स चूज करने हैं. तो एनरिल थ्री पार्स, द वेंटिंग स्टीड, चिकन सूप विद बार्ले एंड रूट्स, लेफ्ट लैंडेड लिबर्टी, द हीरो राइजेस, वन फॉर द रोड एंड माउंटेन
language. So out of this, the correct option is answer number option number C, that is Left-Handed Party and The Hero Rises. These are the two dramas by a postmodern playwright John Arden, and inke play ki jo central theme hai, that is regarding politics of language, police interrogation, kafi sare you know power structures and is tarah ki themes pe inke works hote hain, and the same is followed in these two works by John Arden. Okay, very important postmodern playwright. Next is semiotics originated mainly in the works of two theorists. They are, so semiotics means it's basically the study of signs. Signs as in signs, matlab symbols ya signs ki jo study hoti hai usko hum semiotics kehte hain. So basically semiotics becomes a part of linguistics. Jo linguistic ki hamari unit hai usi ka ek one of the element hota hai linguistic ka semiotics. Okay, in the iska a detailed discussion is necessary for this because it is a very important topic under linguistics. Iske andar you know hame char naam diye hue hain aur hame naam choose karna hai ki थियोरिस्ट्स जो सिमाइटिक्स से जुड़े हुए हैं इसमें से कौन से थियोरिस्ट्स हैं. सो द आंसर्स ऑप्शंस दैट वी हैव इज चार्ल्स सैंडर्स पियर्स, मिखाइल बक्तिन, फर्डिनंड द सुशोर एंड वैलेंटिन वुशिनोव. सो द आंसर इज ऑप्शन नंबर सी, दैट इज चार्ल्स सैंडर्स पियर्स एंड फर्डिनंड द सुशोर. सुशोर के वर्क के बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं. स्ट्रक्चरलिस्ट थ्योरी भी सिमाइटिक्स में काफ़ी इसका मतलब कंट्रीब्यूशन होता है बिकॉज स्ट्रक्चरलिस्ट थ्योरी गिव्स अस द यू नो द थ्योरी ऑफ साइन, सिग्निफायर, सिग्निफाइड एक्सेट्रा एंड अदर नो वेरियस इंपॉर्टेंट थिंग्स विच प्ले अ वेरी फाउंडेशनल पार्ट इन द सिमाइटिक्स स्टडी. ओके, Robert Burton's Anatomy of Melancholy was published in 1621 and expanded and altered in subsequent editions. तो Robert Burton का जो play था Anatomy of Melancholy, ये publish हुआ था 1621 में. तो यहाँ पर हमसे पूछा है कि कितने you know it was altered in कितने editions में alter हुआ था, मतलब editions कितने publish हुए थे, 2, 4, 6 or 5. Answer is option number B, that is 4. So this essay was altered in 4 editions later on. Okay, Anatomy of Melancholy is a very important work by Robert Burton, published in 17th century, and it oftentimes is you know considered as one of the very important non-fictional work by an English writer. Next is, which of the following a magazine self-consciously created an identity for vorticists, a group of painters, sculptors and राइटर्स. सो वॉटिसिस्ट एक ग्रुप ऑफ राइटर्स थे, पेंटर्स थे, काफ़ी सारे लोग थे. बेसिकली ये एक इनकी मैगजीन उन्होंने पब्लिश की थी जिसके अंदर स्पेसिफिकली देवर अगेंस्ट द ट्रेडिशनल ब्रिटिश सिस्टम्स. ठीक है, ट्रेडिशनल जो ब्रिटिश वैल्यूज़ हैं, ट्रेडिशनल ब्रिटिश स्टाइल्स हैं, उनके अगेंस्ट एक रिवोल्ट या रिवोल्यूशन या रिबेल काइंड ऑफ इनका ये ग्रुप था, वॉटिसिस्ट इनको बोलते हैं. तो हमें आइडेंटिफाई करना है कि इन किस वर्क को इन्होंने पब्लिश किया था, काइंड ऑफ मैगजीन इन्होंने एक पब्लिश की थी. ठीक है, हमें चार में से चूज़ करना है कि कौन सी मैगजीन वॉटिसिस्ट ग्रुप से रिलेटेड है. सो द आंसर इज ब्लास्ट. और वन मोर थिंग आई वॉन्ट टू एड दैट दो ही एडिशंस या दो ही वॉल्यूम्स पब्लिश हुए हैं इस मैगजीन के, एक 1914 में, एक 1915 में. ठीक है, तो यू कैन सी 1914-15 ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर वन. उसके बाद इसका कोई वॉल्यूम पब्लिश नहीं हुआ था बिकॉज क्वाइट कॉन्ट्रोवर्शियल. जब भी पब्लिश हुई काफ़ी सारी इसमें ऐसी चीज़ें लिखी थी विच वर नॉट टेकन इन अ पॉजिटिव लाइट बाई द सोसाइटी एंड बाई द रीडरशिप एक्सेट्रा. तो द मैगजीन दैट इज एसोसिएटेड विद वॉटिसिस्ट ग्रुप इज ब्लास्ट, पब्लिश्ड इन 1914 एंड 1915. Next is, in every cry of every man, in every infant's cry of fear, in every voice, in every ban, the figure of speech characterized by repetition of words, a group of words at the beginning of consecutive sentences is called. तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है. आपको एक स्टेटमेंट फ्रेज दिया है और आपको लिटरेरी डिवाइस आइडेंटिफाई करना है. इनफैक्ट उन्होंने लिटरेरी डिवाइस की डेफिनेशन भी आपको प्रोवाइड कर दी है. तो आई थिंक इट्स क्वाइट एन ईजी क्वेश्चन. आंसर इज नंबर टू, दैट इज एनाफोरा. एनाफोरा इज कि जब हम किसी सेंटेंस के या किसी वर्क के स्टार्टिंग में सेम वर्ड या फिर सेम ग्रुप ऑफ वर्ड्स को बार बार रिपीट करते हैं, ठीक है, कुछ एम्फोसाइज करने के लिए, उसको हम एनाफोरा कहते हैं. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर बी. 47. At whose behest does the Red Cross Knight undertake his quest in the Fairy Queen? Fairy Queen, a very important work by Edmund Spenser, and it is often considered one of the very important works of that era, dedicated to Queen Elizabeth. Okay, during Elizabethan period. So by Edmund Spenser, Fairy Queen बहुत important work है. यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि Fairy Queen में जो knight है वो अपना एक you know
undertakes his quest in the Fairy Queen. तो किसके कहने पर लेता है, लेकिन किसके by whom? तो answer is Gloriana. Gloriana जो नाम है, that is option number one. This is the name often times used as in another name for Queen Elizabeth in the work. Okay. So this work, Fairy Queen, is a very important work, specially dedicated to Queen Elizabeth. It was divided in 6 parts, और हर part एक specific virtue के बारे में बात करता है. ठीक है, virtue in the sense, जैसे first part holiness के बारे में बात करता है, second part virtue. तो उन्होंने basically जो idea है Fairy Queen का, वो यही है कि how to live a sinless life. ठीक है, how to live a pious life, how to live a pure religious life. But more जो इसका फेरी क्वीन को हम क्यों एक एज अ क्लासिक एज अ मास्टरपीस कंसिडर करते हैं, वो इसलिए करते हैं क्योंकि जस्ट उन्होंने एक सरमन की तरह पे एडमंड स्पेंसर ने नहीं लिखा है कि यू शुड डू गुड डीड, यू शुड डू दिस दिस. ही हैज़ रिटन इट इन अ पॉइंट ऑफ एन एलिगरी. एलिगरी होता है कि हम एक उसका डीपर मीनिंग होता है, एक सरफेस मीनिंग होता है. तो सरफेस मीनिंग में देखें तो ये सिर्फ एक क्वेस्ट के बारे में एक टेल है कि अ नाइट इज गोइंग ऑन एन एडवेंचर एंड वेरियस कैरेक्टर्स आर देयर एक्सेट्रा. बट अगर उसका हम डीपर मीनिंग देखें सरफेस मीनिंग के बाद, तो वील कम टू नो दैट इट इज also talking about various philosophical and moral issues. So that is why Fairy Queen is considered as a very important work by Edmund Spenser. All right, it is also divided in 6 parts, please remember that also. 48, in which city did John Ruskin see a paradigm for Victorian Britain? John Ruskin, a very important writer and critic of Victorian times, and for in various works he has tried to maintain a parallel between Britain and one another country. Okay, so which is that country? The answer is Venice. He often times said that whatever like Venice could be termed as a parallel to Victorian Britain. Okay. 49th, which novel of Kazuo Ishiguro is narrated by a Japanese widow living in England and draws on the destruction and rehabilitation of Nagasaki? तो काज़ुओ इशिगुरो वेरी इंपॉर्टेंट जापानीज राइटर. तो यहाँ पे हमें नॉवल का ओवरऑल एक सेंट्रल काइंड ऑफ एन आइडिया दिया और हमें चूज़ करना है कि कौन से व्हाट वी कैन से कौन से वर्क से ये आइडिया लिया गया है. सो आउट ऑफ दीज द आंसर इज पेल व्यू ऑफ हिल्स. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्क बाय काज़ुओ इशिगुरो पब्लिश्ड इन 1982. प्लीज़ रिमेंबर द ईयर्स दैट आई एम डिस्कसिंग हियर, इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू इन द एग्जाम. सो इट वॉज पब्लिश्ड इन 1982 एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्क विच tells about the Nagasaki bombing from English perspective as well as from a Japanese perspective. ठीक है, तो both the perspectives are included. That's why this work becomes such a substantial work in this genre of war literature, we can say. Okay, so the answer is Pale View of Hills. That is option number C. Okay, next is which novel opens thus: whether I shall turn out to be the hero of my own life or whether that station will be held by anyone else, these pages must show. Very easy question. इस पैटर्न के बारे में हम लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस कर चुके हैं और वहाँ पे मैंने स्पेसिफिकली आपको इस लाइन का एग्जांपल भी दिया था. ठीक है, तो आई होप इट इज़ हेल्प, इट इज़ ईजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड दिस कि किस नॉवेल की स्टार्टिंग लाइन है ये. द आंसर इज डेविड कॉपरफील्ड. दैट इज ऑप्शन नंबर सी. David Copperfield is a very famous work by Charles Dickens, and oftentimes it is considered as an autobiographical work by Dickens. So whether I shall turn out to be, ye ek opening line hai which has been asked many a times in various exams and held in different years. So please remember this line, then another, then that, then the lines of the starting lines of Hard Times, it was the best of times, it was the worst of times. Then various other lines which I have discussed in my previous lecture also, Pride and Prejudice, Jane Eyre, Arms and the Man, etc., etc. Bahut sare works hain. Even 1984 by George Orwell, which starts with the clock struck 13. ठीक है, तो these are some important lines which are important from examination point of view, क्योंकि कुछ peculiarities हैं, कई बार इसमें से questions आते हैं. So please keep a note of that. We have specially, I have told you in the last lecture also, कि we have specially dedicated another lecture where we are specifically discussing about opening and ending lines of some specific works which could be asked, which is a probability कि उनके से question आ सकता है, तो हमने discuss किए हैं. All right. Okay, so Rakesh has joined us. Yes, good morning. Okay, so 50th, which novel opens thus? Okay, we have discussed it. The answer is option number C. 51,
traces of the morality plays are discernible in a play like Dr. Faustus. Traces such as Dr. Faustus is a very important play by Christopher Marlowe, or some writers, some scholars and critics term it as a morality play. Morality play basically hote the which you know, which deal with the themes of religiousness and faith and demons, angels, gods, fairies, biblical tales, etc., etc. तो कई क्रिटिक्स ने डॉक्टर फॉस्टस को, जो क्रिस्टोफर मार्लो का वर्क है, उसको एक मोरालिटी प्ले बोला है. तो क्यों बोला है उन्होंने उसको मोरालिटी प्ले, क्या एलिमेंट्स हैं जिसकी वजह से उसे मोरालिटी प्ले बोला है? तो यू कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम दीज ऑप्शंस. ऑप्शन नंबर 2 इज द करेक्ट ऑप्शन. इट्स सोलिलोक्वाइजिंग प्रोटैगनिस्ट, गुड एंड बैड एंजल्स एंड इट्स फाइनल मॉरल. ठीक है, जो भी इसके अंदर थीम्स हैं, क्योंकि दीज आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट थीम्स ऑफ डॉक्टर फॉस्टस. तो ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पाओगे इफ़ यू हैव एन आइडिया अबाउट द थीम्स एंड सेंट्रल आइडियाज दैट आर बीइंग डिस्कस्ड इन द प्ले डॉक्टर फॉस्टस बाय क्रिस्टोफर मार्लो. अगेन अनदर वर्क विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बाय क्रिस्टोफर मार्लो इज एडवर्ड सेकंड. सो वेन यू आर प्रिपेयरिंग फॉर नेट एग्जाम, प्लीज गिव स्पेशल फोकस टू सम वर्क्स बाय मार्लो लाइक एडवर्ड सेकंड, जियो ऑफ माल्टा, दिस डॉक्टर फॉस्टस ऑफ कोर्स. सो आई होप दिस विल बी हेल्पफुल फॉर यू. 52. The branch of philosophy that asks the question, how do we know what we know? So, like, how, why I know what I know means, oh, for example, I know that this is black color. Now, how do I know this? How do I know that, whatever, when the sun rises, it's morning? Who said it's morning? Like, the word morning, where does it come from? So, these are some of the questions that a special school of philosophy asks. So, what is that school of philosophy called? The answer is epistemology. In under epistemology, under philosophy, under epistemology, we discuss why we know certain things that we know. That is our knowledge structure, what it is based upon. Jo hame cheeze pata hoti hai, wo kin factors ke according, you know, define hoti hai, aur kya factors usme jo bahut important role play karte hain. That is discussed in epistemology. Okay. 18th century practice in England of book selling was midway between direct patronage and impersonal sales. A patron paid half the cost of a book before publication and half on delivery. The author of the book received these payments directly. The patron's name appeared in the preface for the book published in this manner. This practice was known as. तो 18th century में ये एक practice थी. ठीक है, जो novel publication जैसे आज होता है वैसे नहीं होता था, because 18th century में it was like kind of a start of novel publishing times. तो 18th century में England में book selling में एक practice थी between direct patronage and impersonal sales, कि एक patron paid half the cost of a book before publication. कि एक patron है, patron in the sense a person who is guiding, like अगर उसको एक writer है, he has a patron and the patron is looking after the financial you know requirements of the publication. जो भी उसमें खर्चे आते हैं वो patron देख रहा है. तो वो क्या करता है, publication से पहले half the price उसने pay कर दी और आधी publication के बाद जब delivery हो जाएगी तब pay कर दी. Author of the book received these payments directly. The patron's name appeared in the preface for the book published in this manner. अब author को तो वो payment मिल जाएगा publication का, लेकिन जो पेट्रन है उसका नाम प्रीफेस में आता था. ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली ही हैज़ यू नो उसने खरे खर्चे उठाए तो ऑब्वियसली कुछ क्रेडिट उसको मिलेगा, तो प्रीफेस में उसका नाम आता था. तो इन्होंने पूछा है, पूरी प्रोसेस बताई, इन्होंने पूछा है कि इसको बोलते क्या थे. ठीक है, इस प्रोसेस का नाम क्या था. सो आउट ऑफ दिस कॉन्ट्रीब्यूशन रिमेनरिंग प्री पब्लिकेशन सब्सक्रिप्शन, इस प्रोसेस को हम सब्सक्रिप्शन कहते थे. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस जिसकी वजह से यू नो काफ़ी सारे राइटर्स जो फाइनेंशियली अपना जो पब्लिकेशन का जो एक्सपेंस होता था नहीं उठा पाते थे, उनको ऐसे लोग सपोर्ट करते थे यू नो हु कैन बेयर अप दीज एक्सपेंसेस. तो इस तरह से उनकी भी हेल्प हो जाती थी, द राइटर्स हु वांट टू गेट पब्लिश्ड बट डोंट हैव फाइनेंशियल एड टू पब्लिश देमसेल्व्स. सो दिस सिस्टम ऑफ सब्सक्रिप्शन वॉज इन्वेंटेड, जहाँ पे एक वेल्दी पेट्रन आपके पब्लिकेशन एक्सपेंसिस को यू नो ही इज़ बेयरिंग अप एंड देन यू कैन गेट पब्लिश्ड. ओके. 54. Oxford India has published a volume of Premchand translations in English, the Oxford India Premchand. Who among the following is not one of the translator? तो प्रेमचंद के उन्होंने काफ़ी इंडियन लैंग्वेजेस में, इंडियन इंडिजिनियस लैंग्वेजेस में लाइक हिंदी उर्दू में काफ़ी सारे अपने वर्क्स लिखे हैं. उनके वर्क्स को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके ऑक्सफोर्ड इंडिया ने एक वॉल्यूम पब्लिश किया था और उस वॉल्यूम का नाम था प्रेमचंद ट्रांसलेशंस इन इंग्लिश बाय ऑक्सफोर्ड. तो इस हर स्टोरी का अलग ट्रांसलेटर था, तो काफ़ी सारे ट्रांसलेटर्स हैं. हमें लिस्ट दिए कि इसमें से किसने ट्रांसलेट नहीं किया है प्रेमचंद के वर्क को. सो डेविड रूबिन, एलोक राय, क्रिस्टोफर किंग, जिलियन राइट. आंसर इज गिलियन राइट, ऑप्शन नंबर 3. ही वॉज नॉट अ ट्रांसलेटर ऑफ प्रेमचंद्स वर्क. ओके.
1955. Which of the two novels of Jane Austen have the spa town of Bath as a primary location? तो जेन ऑस्टन के काफ़ी सारे वर्क्स हैं जिसके अंदर वो प्रोविंशियल इंग्लैंड के बारे में, यू नो, शी टॉक्स अबाउट जो प्रोविंशियल रूरल इंग्लैंड की जो लाइफ होती है विच दीज पीपल वर लिविंग, उसके बारे में काफ़ी बार उन्होंने बात की है. तो यहाँ पर उन्होंने पूछा कि बाथ जो एक टाउन था इंग्लैंड का, उसका वो एक लोकेशन है उनके काफ़ी सारे नॉवल्स में. तो इसमें से दो नॉवल्स ऐसी हैं जिनका लोकेशन बाथ था. आपको नॉवल्स का कॉम्बिनेशन चूज करना है. तो एमा नॉर्थेंगर एबी, प्राइड एंड प्रेजुडिस, पर्सुएशन. इसमें से पर्सुएशन और नॉर्थेंगर एबी दोनों का लोकेशन जो था वो बाथ था. तो हमें ऐसा ऑप्शन चूज करना है जिसमें इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो. सी एंड डी इज ऑप्शन नंबर 3. तो यस, बाथ वाज अ लोकेशन इन बोथ ऑफ दीज नॉवेल्स. ये दोनों ही नॉवेल्स नॉर्थेंगर एबी और पर्सुएशन पोस्थमसली पब्लिश हुई थी, दैट इज आफ्टर डेथ इन 1817. हालांकि काफ़ी पहले लिख ली गई थी लेकिन 1817 में पब्लिश हुई थी, ठीक है. और इनका लोकेशन है द टाउन ऑफ बाथ. In the communicative approach to ELT, the development of language learning or teaching involves a shift. तो communicative approach to ELT is English language teaching, linguistics के अंदर आएगा. और pedagogy method जिसमें हमने discuss करे वहाँ उसके अंदर ये हम communication method पढ़ते हैं. तो they are asking कि communication जो method है ELT का, उसके अंदर focus कहाँ से कहाँ shift होता है, ठीक है. तो आपको choose करना है involves a shift from what to what, ठीक है. मतलब focus किस चीज़ पे था पहले और अब किस चीज़ पे होता है. तो आपको इसमें से ऑप्शंस चूज़ करने हैं क्योंकि इसमें से दो चीज़ें हैं जो ईएलटी कम्युनिकेशन मेथड, जो ईएलटी का जो कम्युनिकेशन मेथड उस पर सूट बैठता है, ठीक है. सो फ्रॉम फॉर्म बेस्ड टू अ मीनिंग बेस्ड अप्रोच, इक्लेक्टिक अप्रोच टू रिजिड मेथड, टीचर सेंटर्ड टू लर्नर सेंटर्ड, ब्रॉड बेस्ड कॉम्पिटेंस टू स्पेसिफिक नीड्स, राइट कॉम्बिनेशन अकॉर्डिंग टू द कोड इज. तो आउट ऑफ दिस ए एंड डी सूट्स कम्युनिकेटिव अप्रोच, दैट इज A and D. So A and D is okay, option number B. So B is the correct answer. So from form based to meaning based and broad based to specific needs. Okay, communication means in this we specifically focus. Rakesh, the answer is option number B. That is from form based to meaning based and broad based to specific needs. Because communication, when a child or when a person wants to communicate, he or she should know about, you know, should understand what the person tries to say and should understand what he or she wants to express. तो इसीलिए यहाँ पे ज़्यादा focus जो होता है वो form से ज़्यादा, ठीक है, meaning पे focus होता है कि meaning निकालना आना चाहिए एक student को अगर वो you know second language जब वो learn कर रहा है अपनी. specifically broad based मतलब general information से ज़्यादा, if a person जो उसको specifically बात करनी है अगर उस बारे में बात करे, इस चीज़ पे ज़्यादा focus किया जाता है हमारी communicative method में जो ELT का एक method है. The four moral essays of Alexander Pope are addressed to carefully selected figures. Identify the correct group. So, चार essays थे Alexander Pope के. Alexander Pope ने काफ़ी सारे essays लिखे और उनका एक pattern था कि वो अपने essays को किसी को dedicate करते थे या फिर letter के form में ज़्यादातर उन्होंने लिखे हैं, ठीक है, epistles के तौर पर. जैसे उनका essay on man है, essay on criticism है, उसका जो title है that is epistles to Arbuthnot because they were addressed to Lord Arbuthnot, ठीक है. So इसी तरह उनके चार moral essays हैं जिनको उन्होंने चार लोगों को dedicate किए हैं, ठीक है, चार लोगों को address किए हैं. तो हमें इसमें से ग्रुप चूज़ करना है कि कौन है वो चार लोग जिनको अपने चार मॉरल एसेज अलेक्जेंडर पोप ने डेडिकेट किए थे. सो आउट ऑफ देम द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर सी, मार्था ब्लाउंट, लॉर्ड कोबहम, बाथर्स्ट एंड बर्लिंगटन. ये सारे एसेज उन्होंने लिखे थे 1731 से लेके 1735 के बीच में. एंड मार्था ब्लाउंट, कोबहम, बाथर्स्ट, इनको अलग अलग एसेज हैं, चार एसेज हैं, दे आर डिफरेंट टाइटल्स, डिफरेंट थीम्स के ऊपर हैं. और इन चार लोगों को उन्होंने अपनी चार एसेज या एपिस्टल्स जिसको हम जिसका मीनिंग होता है लेटर्स इन इंग्लिश डेडिकेट किए थे, ठीक है. तो द आंसर इज मार्था ब्लाउंट, लॉर्ड कोबहम, बाथर्स्ट एंड बर्लिंगटन. 58 बर्टोल्ट ब्रैक्स मदर करेज ओके एंड हर चिल्ड्रन प्रेजेंट्स द वॉर टोर्न यूरोप as its protagonist as she follows troops with her canteen wagon. What is the real name of Mother Courage? So Mother Courage and Her Children is a very important work by Bertolt Brecht and it forms a very important critique or maybe say an analysis of war literature. War literature ka ek bahut important work hai Bertolt Brecht ka. Brecht was he himself was a part of World War, so he had a first hand experience jo bhi World War mein situations hoti hai etc.
सो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि मदर करेज एंड चिल्ड्रन एक बहुत इंपॉर्टेंट उनका वर्क है जो वॉर के बारे में काफ़ी यू नो डीप एनालिसिस करता है. तो उसमें जो मदर करेज थी, ठीक है, जो मदर करेज का कैरेक्टर, उसका एक्चुअल नाम क्या होता है, तो हमें कैरेक्टर का नाम पूछा है बेसिकली. तो पॉला डैंकर्ट, जेन वॉन्स्टन, जैनी लुजोन, एना फायरलिंग. आउट ऑफ दिस एना फायरलिंग इज द करेक्ट आंसर. ठीक है, सो एना फायरलिंग इज द नेम ऑफ मदर करेज, द नेम ऑफ द कैरेक्टर. 59, from among the following, identify the journal that published articles on English language teaching and learning. तो यहाँ पे आपको journals का list दिया है, आपको choose करना है कि कौन से journal में ELT, जैसे English language teaching, linguistics के works publish होते हैं, ठीक है, तो उसमें से आपको choose करना है journal का नाम जो specifically dedicated है linguistic studies और research को. So, University of Toronto Quarterly, Agenda, English Language Notes, TESOL Quarterly. Out of this, option number C is the correct answer. This is a journal that is specifically dedicated to the developments of linguistics, researches that are happening, students, academicians, scholars, जो linguistics में specifically research कर रहे हैं, उनके सारे works publish होते हैं TESOL Quarterly में. Okay. 60th, arrange the following elegies in English in chronological order. नाउ एलिजीज क्या होती है, एलिजीज होती है जब किसी की डेथ के ऊपर हम कोई पोइट्री लिखते हैं या एज अ ट्रिब्यूट, एज अ मेमोरी जब पोइट्री लिखी जाती है. ठीक है, तो कुछ फेमस एलिजीज हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, तो आई वुड सजेस्ट कि आप थोड़ा सा फोकस करो उस पर वेन यू आर प्रिपेयरिंग. यहाँ पर आपको कुछ एलिजीज दी हुई हैं, ठीक है, एक ग्रुप में आपको इनको क्रोनोलॉजी में सेट करना है, मतलब पहले कौन सी पब्लिश हुई, फिर कौन सी पब्लिश हुई, फिर कौन सी पब्लिश हुई. तो लेट्स सी कि विच वन इज़ द करेक्ट सिस्टम. So, Elegy Written in Country Churchyard is by Thomas Gray, Adonais is by Shelley, Thyrsus is by Arnold, and Memoriam is by Tennyson. So, first should be Elegy Written in a Country Churchyard. Yeah, option number B will be the correct option. Because first Elegy Written in a Country Churchyard, which was published in 1751. देन एडोनिस वॉज पब्लिश्ड. तो एलिजी रिटन इन अ कंट्री चर्चयार्ड थॉमस ग्रे की एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिजी है. एडोनिस वॉज पब्लिश्ड इन 1821. इट वॉज रिटन बाई शेली ऑन द डेथ ऑफ कीट्स. एडोनिस पे बहुत बार क्वेश्चन आते हैं, प्लीज रिमेंबर कीट्स की डेथ जब हुई थी बिकॉज ऑफ कंजम्पशन, ही हैड ट्यूबरक्यूलोसिस. आफ्टर हिज डेथ शेली रोट, आफ्टर 7 months ही पब्लिश दिस एलिजी डेडिकेटेड टू जॉन कीट्स, दैट इज एडोनिस. ओके, देन इन मेमोरियम, In Memoriam was an elegy that was written by Tennyson and it was dedicated to Arthur Hallam. Yeah, Arthur Hallam, and it was published in 1850. Okay, and Thyrsus is an elegy written by Matthew Arnold and it was written in the memory of his friend who died in 1866, Arthur Clow. Theek hai? So, elegy written in a country churchyard. So, these are the years. So, according to the years, you can see ki humne chronology isme kya rahegi. Second, elegy written in a country churchyard, Thomas Gray, published in 1751. Adonais by Shelley, 1821. Memoriam by Tennyson, 1850. And Thyrsus, 1866 by Matthew Arnold. All right. So, I hope you get this. 61, who is the only one of Milton's contemporaries to be mentioned by name in Paradise Lost? So, Paradise Lost is an epic work by John Milton, published in 1667 in two parts, Paradise Lost 1, 1, 2. Isme basically talks about heaven, hell, God, Satan, Adam, Eve, alright, all these kind of things, creation of man, etc, etc. But one person from contemporary scenario whom he involves in his वर्क, देर इज़ ओनली वन पर्सन. ठीक है, सिर्फ एक ऐसा एक्चुअल में यू नो उनके टाइम के कंटेम्प्रेरी में सिर्फ एक इंसान है जिनका नाम उन्होंने अपने वर्क में मैंशन किया है. तो वो कौन थे? फ्रांसिस बेकन, वर्मा, किंग चार्ल्स और गैलीलियो. सो द आंसर इज ऑप्शन नंबर सी, दैट इज गैलीलियो. गैलीलियो वॉज अ साइंटिस्ट ड्यूरिंग मिल्टन्स टाइम्स एंड ही यू नो डिस्कवर्ड वेरियस थिंग्स रिलेटेड टू एस्ट्रोनॉमी एक्सेट्रा. सो बेसिकली गैलीलियो का नाम मेंशन करते हैं पैराडाइज लॉस्ट में जॉन मिल्टन, बिकॉज ही वाज वेरी मच इंस्पायर्ड बाय गैलीलियोस फाइंडिंग्स एंड हिज फिलोसफीज एक्सेट्रा. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर सी. ओके, व्हाट डिड थॉमस पर्सी कलेक्ट इन हिज रिलिक्स? थॉमस पर्सी का जो वर्क है रिलिक्स, ठीक है, इसके अंदर उन्होंने क्या कलेक्ट किया था? राकेश इज आंसर्ड ऑप्शन नंबर डी. राकेश, फॉर विच क्वेश्चन यू आर आंसरिंग डी? फॉर 61 इज आंसर नंबर ऑप्शन नंबर सी. ओके,
थॉमस पर्सी का एक वर्क था रेलिक्स, इसके अंदर इन्होंने क्या चीज़ें कलेक्ट की थी? रेलिक्स वॉज बेसिकली अ कलेक्शन जिसके अंदर उन्होंने काफ़ी सारे जो वर्क्स हैं उनको उन्होंने इन्वॉल्व किया था. तो क्या था? सो येस द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन इज डी, दैट इज रोमांटिक इडिल्स, सोनेट्स एंड ओड्स. ऑल राइट, यस राकेश यू आर करेक्ट, द ऑप्शन नंबर फोर्थ इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस वन. 63, के एस मानियम इज अ मेजर राइटर ऑफ इंडियन ओरिजिन राइटिंग इन इंग्लिश, बॉर्न एंड लिविंग इन मलेशिया, आइडेंटिफाई टू ऑफ हिज नॉवेल्स फ्रॉम द फॉलोइंग लिस्ट. तो यहाँ पे आपको राइटर का नाम दिया है एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई कि इनमें से कौन सा वर्क उनका है और कौन सा उनका नहीं है. ठीक है, तो दो वर्क्स उनके हैं और दो उनके नहीं है, तो आपको ऑप्शन चूज करना है. ऑल राइट, सो आउट ऑफ दिस रिटर्न वॉज बाई के एस मानियन एंड टचिंग अर्थ वॉज बाई के एस मानियन. यस, सो हमें वो कॉम्बिनेशन चूज करना है वेयर बी एन सी इज गिवन, सो बी एन सी दैट इज ऑप्शन नंबर टू. तो यस, के एस मानियन के दो वर्क्स हैं, दैट इज ऑप्शन नंबर टू, द रिटर्न एंड टचिंग अर्थ. 64, निराद सी चौधरीज ऑटोबायोग्राफी ऑफ एन अननोन इंडियन कंक्लूड्स विद एन एसे ऑन द कोर्स ऑफ इंडियन हिस्ट्री, बट इन द पेन अल्टीमेट चैप्टर चौधरी कंक्लूड्स द अकाउंट ऑफ इवेंट्स इन हिज लाइफ, हाउ डज दिस नैरेटिव एंड. सो निराद सी चौधरीज ऑटोबायोग्राफी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्क ऑफ इंडियन इंग्लिश लिटरेचर एंड दिस वर्क वॉज पब्लिश्ड इन 1951 एंड ऑफन टाइम्स इट इज कंसिडर्ड अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्क. तो बेसिकली यहाँ पे आपसे पूछा है कि हाउ डज द नॉवल एंड, सो द आंसर इज ऑप्शन नंबर बी, चौधरी ऑब्टेन्स अ जॉब इन द मिलिट्री अकाउंट्स डिपार्टमेंट एंड गिव्स इट अप बिकॉज ही फाइंड्स इट सोल डिस्ट्रॉइंग. 65, इन जॉन गार्स कन्फेशियो अमांटीज अमांस द लवर मेक्स हिज कन्फेशन टू द प्रीस्ट नेम्ड. जॉन गावर इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट नेम, चौसर के टाइम पे, उनके भी प्रेडेसेसर कह सकते हैं, उस टाइम पे इन्होंने अपने वर्क्स पब्लिश किए थे. तो इनका वर्क था कन्फेशियो अमांटीज. ठीक है, इसके अंदर द लवर अमान मेक्स अ कन्फेशन टू अ प्रीस्ट, उस प्रीस्ट का नाम क्या था, बेसिकली ये क्वेश्चन है. तो वेरितो जीनियस अमोर फीबी, आंसर इज जीनियस. जीनियस उस प्रीस्ट का नाम था जिसको जॉन गावर ने अपना यू नो ही इज गिविंग हिज कन्फेशन टू द प्रीस्ट. ऑल राइट, यस, यूजीन आयनोस्कस चेयर्स द एब्सर्डिटी इज नॉट सो मच इन द बैनल वर्ड्स दैट आर अटर्ड एज. तो यूजीन आयनेस्को का जो ये वर्क है चेयर्स, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट वर्क ऑफ एब्सर्डिस्ट स्कूल. एब्सर्डिस्ट स्कूल क्या होता है, वेयर यू नो एब्सर्डिस्ट थिंकिंग इज, ऑन द थिएटर ऑफ द एब्सर्ड, द एब्सर्डिस्ट फिलोसफी इज, वेन एवरीथिंग इन द वर्ल्ड इज एब्सर्ड टू यू. मतलब एब्सर्ड मतलब क्या होता है, अजीब, कि नथिंग मेक्स सेंस, एवरीथिंग इज वियर्ड, एवरीथिंग हैज लाइक अपसाइड डाउन इन दैट काइंड ऑफ थिंकिंग. सो एब्सर्डिस्ट स्कूल एंड एब्सर्डिस्ट राइटर्स और एब्सर्डिस्ट फिलोसफर्स बिलीव दैट नथिंग इन द वर्ल्ड मेक्स सेंस, कोई लॉजिक नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है, वी आर जस्ट लिविंग एंड देन वन डे वी विल डाई. ओके, तो इस तरह की फिलोसफीज की जो भी सोशल स्ट्रक्चर्स हैं हमारे, जो भी हमारे यू नो आसपास हो रहा है एंड ऑल दीज थिंग्स, दे आर जस्ट नॉट यू नो दे डोंट हैव एनी लॉजिक, कोई कनेक्शन नहीं है, दे जस्ट गोइंग ऑन एंड देन वन डे वील एंड. तो बिकॉज ऑफ वर्ल्ड वॉर टू इस तरह की थिंकिंग पैटर्न्स लोगों में डेवलप हो गए थे. ठीक है, तो मार्टिन एसलिन ने यह टर्म दिया था अपने एक ऐसे में, एब्सर्ड, थिएटर ऑफ एब्सर्ड के बहुत इंपॉर्टेंट नेम है सैमुअल बैके, उनका वर्क है वेटिंग फॉर गोडो और काफ़ी सारे राइटर्स हैं. ठीक है, हैरल पिंटर एक्सेट्रा एक्सेट्रा, मेनी ऑफ द राइटर्स आर देयर, यूजीन आयनेस्को. तो बेसिकली यूजीन आयनेस्को का वर्क था चेयर्स. अब एब्सर्डिस्ट जो ड्रामा होता है, एब्सर्डिस्ट जो वर्क होते हैं, उनकी कैरेक्टरिस्टिक होती है कि उसमें जो कैरेक्टर्स हैं या डायलॉग्स हैं, जब आप उनको पढ़ोगे, जब आप देखोगे, तो दे डोंट मेक सेंस, उसका कोई सेंस नहीं होता. और वो ऐसा करते थे, ड्रामेटिस्ट इसलिए ऐसा करते थे कि वो इस तरह के डायलॉग्स, इस तरह की इवेंट्स या सिचुएशंस या सीन्स क्रिएट करते थे ताकि उसको हम इस चीज़ से रिलेट करें कि इवन इन आर रियल लाइफ नथिंग मेक्स सेंस, पीपल डाई, मास डिस्ट्रक्शन इज हैपनिंग बिकॉज ऑफ करप्शन, बिकॉज ऑफ समवन एल्सेस मिस्टेक, समवन एल्सेस सफरिंग एंड यू नो करप्शन इज देयर, पीपल आर गेटिंग मर्डर्ड, एक्सीडेंट्स आर हैपनिंग, नेचुरल कलामिटीज हैपन एंड बिकॉज ऑफ वर्ल्ड वॉर्स यू नो मास नंबर ऑफ मर्डर्स हैव बीन टेकन प्लेस. तो यहाँ पे कोई भी लॉ एप्लीकेबल होता हुआ नहीं दिखता है इन द वर्ल्ड. ठीक है, दिस इज वॉट एब्सर्डिस्ट बिलीव, कि कोई मॉरल लॉ एप्लीकेबल नहीं है कि इफ़ यू डू गुड, गुड विल हैपन टू यू. जो गलत कर रहा है उसके साथ कुछ नहीं हो रहा है, बट पीपल जो जो कुछ नहीं करते हैं उनके साथ सब कुछ हो रहा है. सो दीज वर सम ऑफ द क्वेश्चन दैट दे पुट अप
Also, in the economic front, if we see industrialization was industrialization, capitalism, and all these things, rich is getting richer, poor is getting poorer. So nothing makes sense actually. Nothing is logical. Logic says if you do good, good will happen to you. If you do bad, bad will happen to you. But if you look at the real life, good happens to those people who are actually corrupt and, you know, who are using foul means to like accomplish their goods. But so, according to these group of people who we term as absurdists, they believed that nothing in the world makes sense. World has become an absurd place, especially after World War in the 20th century, end of 20th century, jo hai, isme absurdist works ki bahut zyada hame dikhega ek development of absurdist work. So because nothing makes sense, to inke jo dialogues hote hain wo bhi aise hote hain ki bas jo character hain wo bol rahe hain kuch, but doesn't make sense. Aur ye wo isliye karte hain kyunki they want to say ki jaise is ड्रामा में आपको कोई सेंस नहीं दिख रहा है, ऐसे ही रियल लाइफ में भी कोई सेंस नहीं है. ठीक है, व्हाट दिस इज व्हाट दे बिलीव्ड इन. तो यूजीन आयनेस्को का जो वर्क है चेयर्स, उसके अंदर डायलॉग्स जो है वो तो है ही ऐसे कि उसका कोई सेंस नहीं है, लेकिन एक उन्होंने एलिमेंट और ऐड किया है उस एब्सर्डिटी को बढ़ाने के लिए, उस एब्सर्डिटी को एम्फसाइज करने के लिए. वो क्या एलिमेंट है? तो अ लार्ज स्केल यूज ऑफ फ्राइटनिंग स्टेज प्रॉप्स एंड लाइटिंग इफेक्ट्स, एब्सर्डिस्ट इंटरप्रिटेशन ऑफ देम बाय कैरेक्टर आफ्टर कैरेक्टर. They are spoken to an ever-growing number of empty chairs. They are spoken time and again by members of the audience. तो यहाँ पर जो correct option है, that is option number C, कि एक तो वो dialogues एकदम logicless है. ठीक है, एक तो वो एकदम बिल्कुल कह सकते हैं हम, कोई connection नहीं है, कोई का meaning नहीं निकल रहा, इस तरह के dialogues हैं. Plus वो chairs को बोले जा रहे हैं. ठीक है, chairs, एक empty chairs हैं, उनसे बात कर रहे हैं dialogues. ठीक, तो this is absurd. Like in the same way he tries to say that the way these people are talking to empty chairs, in the same way people who are standing in courts or today people who are, you know, like trying to put their apna jo bhi unka problems hai ya jo bhi cheezon se wo go through kar rahe hain, wo government ke samne rakhne ki koshish karte hain apni problems ko, protest karte hain log, rebellion hota hai, revolution hota hai, koi bhi cheezon ke against agar log bolte hain, to wo isi tarah empty chairs se baat kar rahe hain, kyunki the people who are sitting on those chairs, they have no moral conscience, no soul or something like that. To ye wo represent kar rahe the apne work mein. This is how he said that people, ek to dialogues unke ekdam illogical hai, plus they're talking to empty chairs. So this is how he has tried to emphasize the absurdity in his drama The Chairs. Okay, a half sentence in Parcha's list pilgrimage triggered off Kubla Khan, whose work was Parcha's pilgrimage. Kubla Khan is a very important poetry by S.T. Coleridge. ठीक है, कई बार बहुत उनका सबसे important work के तौर पर भी माना जाता है. Basically Parcha's pilgrimage नाम से एक work था जिसके अंदर एक tale थी about Kubla Khan. ठीक है, वहाँ से इंस्पायर्ड थे कोलरिज, इन्होंने अपने खुद के एक सिबलिन लीव्स नाम से उनका वर्क था, उसके अंदर उन्होंने इसको कन्फेशन भी किया है कि येस ही वॉज इंस्पायर्ड बाय परचाज. यहाँ पे पूछा है कि वो परचाज पिलग्रिमेज किसका वर्क है. यू कैन इजीली आंसर, इट्स ऑप्शन नंबर सी, सैमुअल परचाज का वर्क था. सो दिस वॉज अ वर्क बाय सैमुअल परचाज, द लंडन पार्सन्स. ठीक है, वहाँ उसको बेसिकली कोलरिज रीड कर रहे थे और वहाँ से उनको अपने वर्क कुबला खान के लिए आइडिया मिला था. एंड हिज वर्क हैज़ रेफरेंसेस टू सैमुअल परचाज वर्क द लंडन पार्सन्स. नेक्स्ट इज 68. ओके, सो 68th क्वेश्चन सेज, बेस्ड ऑन द लाइफ ऑफ अ 13th सेंचुरी ट्रोबाडोर, फ्रॉम अमंग द फॉलोइंग आइडेंटिफाई द वर्क दैट मार्क्ड अ कैटास्ट्रोफिक फेलियर इन रॉबर्ट ब्राउनिंग्स पोएटिक करियर, अर्निंग हिम अ रेपुटेशन फॉर इम्पेनेट्रेबल डिफिकल्टी. नाउ रॉबर्ट ब्राउनिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पोएट ऑफ विक्टोरियन लिटरेचर, जिनको स्पेसिफिकली हम क्रेडिट देते हैं टू यू नो पॉपुलराइज द ड्रामेटिक मोनोलॉग का जो मेथड है. एंड उनके वर्क में हमें थीम्स जो मिलती हैं ज़्यादातर वो है ऑप्टिमिज्म, क्यू सेरा सेरा, सीज द डे, एंड यू नो कार्पे डीम, एंड ऑल दीज काइंड ऑफ थीम्स आर देयर इन हिज वर्क. लेकिन उनका एक वर्क था जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी क्रिटिकल यू नो नेगेटिव क्रिटिसिज्म भी मिला था. तो ये कौन सा वर्क था जिसके ऊपर उन्हें नेगेटिव क्रिटिसिज्म मिला था? तो आउट ऑफ दीज पार्सिलाज, रिंग इन द बुक, पॉलिन सॉर्डेलो, ऑप्शन इज सॉर्डेलो. सॉर्डेलो एक उनका वर्क था जो उन्होंने 13th सेंचुरी के त्रोबदौर नाम के एक त्रोबदौर की लाइफ के ऊपर उन्होंने बेस किया था, लेकिन क्रिटिकली एक फेलियर माना गया था इस वर्क को. और रॉबर्ट ब्राउनिंग की जो इमेज थी और जो रेपुटेशन थी, उसको काफ़ी इफेक्ट किया था उनके इस वर्क ने, सॉर्डेलो. ओके, इन ट्रिस्ट्राम शैंडी द ऑथर्स प्रीफेस.
सो ट्रिस्ट्राम शैंडी एक ऑल्दो ये एक पुराना वर्क है, लेकिन इसको हम अब कंसिडर करने लगे हैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट पायनियर, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट इनिशियल वर्क जिसने पोस्ट मॉडर्न नॉवेल्स को काइंड ऑफ कह सकते हैं एक ट्रेलर के तौर पे, कि पोस्ट मॉडर्न नॉवल जो अब हम लिखते हैं उसका एक बहुत इनिशियल एंसेस्टर कह सकते हो, प्रीडेसेसर कह सकते हो, ट्रिस्ट्राम शैंडी, ठीक है, बाय लॉरेंस स्टर्न्स. सो इसके ऑथर का जो प्रीफेस है, तो व्हाट इज़ द ऑथर्स प्रीफेस इज अबाउट, इट इज़ हॉक टू द हाइएस्ट बिडर. सो ऑप्शन नंबर ए इज़ द करेक्ट आंसर. एवेलिन वॉ वंस कंप्लेन द टी एस एलियट्स पोम्स 1909-1905 was marvelously good but very hard to understand. The most pessimistic novel Vore wrote was called Dash, and he owed the title to. So, okay. So Evelyn Waugh के बारे में हमें बोले कि उन्होंने comment किया था about T.S. Eliot की 1909 और 1925 के बारे में जो poem है. इट वॉज मार्वलसली गुड बट वेरी हार्ड टू अंडरस्टैंड, ठीक है, मतलब टी एस एलियट के वर्क्स के बारे में एक और राइटर है जिन्होंने काइंड ऑफ सेम कमेंट किया था, दैट वॉज एजरा पाउंड, दैट वेन ही रोट हिज पोएट्री इट वॉज अ वर्क ऑफ जीनियस, फर्स्ट स्टेटमेंट, एंड सेकेंड ही वॉज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड एनीथिंग. सो एलियट का जो वर्क है, इफ यू एवर रीड इट, इट्स लिटिल इंटिमिडेटिंग जब हम पहली बार पढ़ते हैं, क्योंकि द वे ही यूजेज हिज लैंग्वेज एंड द वे ही यूजेज हिज रेफरेंसेज, वो थोड़ा इंटिमिडेट कर सकता है एक रीडर को हु इज़ नॉट फेमिलियर विद ऑल द ग्रीक, जर्मन, इंडियन लेजेंड्स, ठीक है. तो एवेलिन वॉ ने ये एक अपना कह सकते हैं एक रिव्यू दिया था अबाउट एलियट की पोएम के बारे में, ठीक है. पेसिमिस्टिक नॉवल वो रोट वॉज कॉल्ड, तो यहाँ पे हमसे पूछा है कि खुद की एवेलिन वॉ की एक बहुत पेसिमिस्टिक नॉवल थी, उसका नाम क्या था, एंड ही ओड द टाइटल टू, और उनकी ये जो पोएम है, जो जिस पोएम के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन है, उसका टाइटल भी उन्होंने टी एस एलियट की ही एक पोएम से लिया था, तो वो कौन सी पोएम थी जिससे उन्होंने टाइटल लिया था. सो आउट ऑफ दिस आंसर इज ऑप्शन नंबर 4, दैट इज डी. उनकी जो नॉवल थी एवेलिन वॉ की, दैट वॉज अ हैंडफुल ऑफ डस्ट, और इसका टाइटल जो उन्होंने लिया था, वो लिया था उन्होंने वेस्ट लैंड बाय टी एस एलियट. वेस्ट लैंड टी एस एलियट की एक काफ़ी लॉन्ग पोएम है, मोर देन 400 लाइन, तो 1922 में पब्लिश हुई थी. एंड एवेलिन वॉ का जो वर्क है हैंडफुल ऑफ डस्ट, विच वॉज पब्लिश्ड इन 1934, ठीक है, तो 1934 में ये वर्क पब्लिश हुआ था, एंड वेस्ट लैंड जो उनका वर्क है, इट वॉज पब्लिश्ड इन 1922. तो इस पोएट्री की एक लाइन है, वहाँ से उन्होंने अपने नॉवल का टाइटल लिया है, हैंडफुल ऑफ डस्ट. नॉवल के टाइटल्स कहाँ से लिए गए हैं, इस पर कई बार क्वेश्चन आता है, तो प्लीज़ यू नो कीप दिस इन माइंड. कई जो टाइटल्स हैं जो किसी स्पेसिफिक पोएट्री से लिए गए हैं, प्लीज़ कीप देम इन माइंड. अगेन एंड अगेन आई रिपीट, कीप ऑन रिपीटिंग सम टाइटल्स, लाइक कमला मार्कंडेय का नेक्टर इन अ सीव जो है वो कोलरिज की एक पोएट्री से लिया गया है, ठीक है. देन चिनुआ अचेबी थिंग्स फॉल अपार्ट का टाइटल सेकंड कमिंग से लिया गया है. देन दीज आर सम ऑफ द रेफरेंसेज दैट हैव कम टू माय माइंड राइट नाउ. प्लीज़ फोकस ऑन द फैक्ट, जब आप वो कॉलम वाली यू नो रोज एंड कॉलम्स वाला जो आप टेबल बना रहे हो, उसके अंदर यू नो व्हेन यू आर राइटिंग अबाउट द टाइटल, इफ़ देर इज़ अ पेक्यूलियर डिटेल या कुछ ऐसा एक इन्फॉर्मेशन है जो यू नो उस वर्क से रिलेटेड है, तो यू कैन, यस राकेश योर आंसर इज करेक्ट, इज ऑप्शन नंबर डी. सो यू कैन यू नो फोकस अपॉन, कई बार होता है कि कोई वर्क का टाइटल किसी और वर्क से लिया गया है, कई बार ये भी होता है कि किसी वर्क को किसी को डेडिकेट किया गया है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसमें से कई बार यू नो एनटी आस्क्स अस द क्वेश्चन, तो इन चीज़ों पे थोड़ा सा प्लीज़ फोकस व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग. सो दिस वाज क्वेश्चन नंबर 70, द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे. आई होप दिस वाज हेल्पफुल फॉर यू. इफ यू हैव एनी डाउट इन एनी ऑफ द क्वेश्चंस, और इफ यू हैव एनी डाउट इन एनी ऑफ द आंसर्स, यू कैन ड्रॉप इन योर कमेंट्स एंड वी कैन गेट बैक टू यू. So I hope this was helpful for you. We'll be meeting in the next lecture. Till then, keep preparing, and you can mail us if you have any doubts, and you can contact on the given numbers if you want to have any queries. Thank you.